औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोधी बर्ड्स की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। ये फैमिली हमारे पास माशाल्लाह गुलशन इकबाल से आई हुई हैं और पिछली वीडियोस जो है ये आपके सामने स्क्रीन में चल रही है, आप ये देख लें। ये 4 कॉकटेल हमसे परचेज़ किए थे इन्होंने। और सबसे पहले तो मैं इनसे रिपोर्ट लेता हूँ उस कॉकटेल के हवाले से कि जो यहाँ लोधी बर्ड फार्म हाउस से लेकर गई थी, उनका रिज़ल्ट क्या है और उनकी प्रोग्रेस क्या सामने आ रही है। और दूसरी बात, आज जो मेरे पास आए हैं स्पेशली यह हैं रिंगनेक के हवाले से। ये 2 पेयर माशाल्लाह दिए हैं और यंग पेयर हैं ये रिंगनेक के। और अब ये मज़ीद थोड़ा पहले तो मैं कॉकटेल के हवाले से मालूम कर लेता हूँ कि ये हमारी बहन आई हुई है गुलशन इकबाल से कि उनकी प्रोग्रेस कैसी रही है। माशाल्लाह से ये इनके चारों कॉकटेल बहुत अच्छे, और 2 ने तो अंडे दिए हुए हैं, उसको तो हम छेड़ ही नहीं सकते क्योंकि अब जब अंडे दिए हुए हैं तो अगर उन्हें छेड़ेंगे तो वो इधर नहीं बैठेंगे दोबारा। तो इसलिए वो माशाल्लाह से बहुत अच्छी रिपोर्ट है इनकी। जितने भी मैं लेके गई हूँ चारों की रिपोर्ट बहुत अच्छी है। 2 ज़रा अभी छोटे हैं, बड़े हो जाएंगे तो वो भी अंडे दे देंगे। माशाल्लाह से बहुत अच्छी रिपोर्ट है। थैंक यू। ये आज हमारी सिस्टर जो हैं अपने साहबजादे नौमान के साथ आई हुई हैं। और नौमान साहब जो हैं एक्चुअली तो दुबई में हुआ करते थे और बहुत ज़बरदस्त इनका काम चल रहा था, लेकिन खैर अब ये पाकिस्तान में शिफ्ट हो गए हैं और ये अपना कुछ सेटअप भी डालना चाह रहे हैं। और इसके अलावा बात ये है कि खैर वो तो इन्होंने अपना जो भी बिज़नेस के हवाले से जो मुख्तलिफ़ आइडियाज़ हैं वो करने हैं, लेकिन हमारे पास तो आए थे बर्ड फार्म के हवाले से। तो इनको मैंने बर्ड्स के फार्म का अपना विज़िट भी करवाया है और ये इनको रिंगनेक के पेड़ चाहिए थे, ये भी मैं दे रहा हूँ। और बहुत से और बर्ड जो इन्होंने देखे हैं वो भी इन्होंने रिक्वायर्ड किए कि ये अपना फार्म हाउस जब बना लेंगे तो इनका इरादा है कि वो भी लेकर जाएं। लुटिनो वगैरह हो गए हैं और इस तरह से लव बर्ड फीचर हैं। तो ये ज़रा बात कर लेते पहले नौमान साहब से कि भाई आप अम्मी के साथ आए हैं, आने में कोई परेशानी तो नहीं हुई और आगे आपका फार्म के हवाले से क्या प्रोग्राम है। अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया आपने तमाम बर्ड्स का विज़िट करवाया। आने में कोई ख़ास इतनी परेशानी नहीं हुई यहाँ पर, क्योंकि गुलशन हदीद जो है वो कुछ अर्से पहले भी आए हुए हैं तो वहाँ तक तो पहुँच गए थे, लेकिन घर तलाश करने में थोड़ी बहुत वो हुआ तो थोड़ा सा गली वगैरह का, लेकिन इतना कोई ख़ास नहीं है, सीधा रास्ता है और जस्ट थोड़े एक आध गली का डिफरेंस रहा, बाकी और कोई इतने ख़ास कोई परेशानी नहीं हुई। मैं यहाँ पे आया हूँ अम्मी के साथ क्योंकि हमारा ऑलरेडी एक छोटा सा फार्म घर पर है, तो उसमें जो है रिंग नेक 2 जो है पेयर लेके जाएंगे ताकि उसकी ब्रीडिंग वगैरह की जा सके। उसके अलावा और दूसरे पेयर्स भी जो हैं जिसमें लव बर्ड हो गए या कॉकटेल्स वगैरह हो गए, उनके डिफरेंट कलरिंग में और डिफरेंट मिक्स में जो है उनके पेयर्स वगैरह लेके जाएंगे। माशाल्लाह इनका बड़ा अच्छा फार्म है, अच्छे पैमाने पे शुरू किया हुआ है और बहुत अच्छे ब्रीडिंग वगैरह में काफ़ी इनका इन्होंने काम किया हुआ है, जिसमें से बहुत से आप पेयर्स वगैरह जो है वो देखें और काफ़ी खूबसूरत हैं। तो इंशाल्लाह और बाकी आगे और मज़ीद इन्वेस्टमेंट करने के लिए फार्म वगैरह में और इन्वेस्टमेंट होगी और इंशाल्लाह उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इसमें बर्ड्स दिए और काफ़ी पेयर जो लगने में काफ़ी अच्छा लगे। इंशाल्लाह जिस तरह से पुराने बर्ड्स का रिज़ल्ट आया है उसी तरह से इनका भी रिज़ल्ट अच्छा रहेगा। अच्छा, अब ये एक बात और आप बता दें कि ये आप 2 रिंगनेक के पेड़ लेकर जा रहे हैं, तो जो केज है आपने रखा हुआ उसका साइज़ क्या है वो ज़रा पहले मुझे आप बता दें। चौड़ाई है 3 फीट, लंबाई है 3 फीट और चौड़ाई है 2 फीट और हाइट है 2 फीट। रिंगनेक के हवाले से बड़ा अच्छा साइज़ है ये जिस तरह हमारी सिस्टर ने बताया कि 3 फीट उसकी लंबाई है और गहराई जो है वो 2 फीट है और हाइट भी उसकी 2 फीट है। तो ये तो बहरहाल आइडियल साइज़ है और बेहतर है। बहरहाल ये आज लेकर जा रहे हैं और अल्लाह की ज़ात से मुझे उम्मीद है कि ये एडल्ट पेयर हैं, मेल फीमेल कंफर्म है। इंशाल्लाह ताला इनके पास जब जाएंगे तो ब्रीड भी करेंगे और जब ब्रीड करेंगे तो मैं इनसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आपने मुझे फ़ीडबैक ज़रूर देना है और इंशाल्लाह ताला ये आपके पास फ़ायदे का ही सबब बनेगा। तो व्यूअर इसी के साथ इजाज़त दीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।